अब क्यों ना मैं तुम दोनों को भी गोली मार दूं। कौन हो तुम? क्या हो तुम? कहां हो तुम? Very good. Ah, Miss Hawa Hawai, please come in. Hello. You Mr. Dhaga? धागा नहीं, Daga. Dhaga. Wait. ये है मिस्टर तेजा. Bheja. Funny name. तेजा। Bheja. तेजा। Bheja, right? मिस हवा हवाई, हमारे खास मेहमान आए हुए हैं मिस्टर वॉलकॉट, जिन्हें Bye. आपको एंटरटेनमेंट करना है। Oh, really? I don't mind. But costume change, I need one loop. क्या? Loop. Room. Yeah. Wait. ज्ञान सिंह, Yes, sir. मैडम को जरा ड्रेसिंग रूम दिखा दो। Thank you, Mr. Bheja. Have a banana. हाँ, Bheja, right? दादा साहब, ये मुझे भेजा क्यों बुलाती थी? मैडम ये आपका रूम है। Wow. Oh. Wait. Thank you. Don't worry, Mr. Daga. तुम लोग जितना गोल्ड मांगता हम देगा। Good. और हम तुमको गन्स और ड्रग्स भी बेच सकता। ठीक है मिस्टर वॉलकॉट, हम गोल्ड भी लेंगे, ड्रग्स भी लेंगे और गन्स भी। सबसे पहले हमें एक चीज मांगता। वो क्या है? सोने का हनुमान। दिखाइए। बेच जानता? ये मूर्ति। ये तो शहर के बड़े हनुमान मंदिर में है। ये फॉरेन देश में बहुत कीमत रखती है। मिस्टर वॉलकॉट, हम ये सोने की मूर्ति आपको जरूर दिलाएंगे। पहले अपना बिजनेस तो शुरू होने दीजिए। अरे दागा साहब कहाँ गए? दागा साहब, कौन हो तुम? कौन हो तुम? ये कोई भी हो सकती है। पुलिस की इन्फॉर्मर, सीआईडी की एजेंट या हमारे किसी दुश्मन की जासूस। ये जो भी हो बता देगी। क्या नहीं? मेरे कमरे में जाओ। वहां एक नरम चमड़े का हंटर रखा है। गेट इट। इस हंटर की आवाज सुनी तुमने? अब ये हंटर तुम्हारी चीखों की आवाज सुनेगा। बताओ क्यों आई हो तुम यहाँ? क्या पता लगाने? तुम जो पता लगाने आई थी वो हम खुद ही तुम्हें बता देते हैं। हम स्मगलिंग, ब्लैक मार्केटिंग, मिलावट, जुआ, सट्टा, शराब, ऐसा जो भी धंधा तुम सोच सको हम करते हैं। अब मरने से पहले तुम हमें यह बताओगी कि तुम्हें यहां किसने भेजा है। समझ गया। अब तुम्हारी जुबान खोलेगा ये हंटर। चक्कर आ गया था। हट जाओ। कोई बात नहीं, अभी बताता हूं मिस हवा हवाई को।
ये क्या हो रहा है काका साहब? काका साहब, जरा चुपके से जाके पकड़ लीजिए। हाँ? जरा चुपके से जाके पकड़ लीजिए। ये देख रहे हैं आप? ये मेरा हंटर, ये मेरा अपना हंटर। ये जाफर किसने मारा? जाफर कौन मार रहा है? कौन मार रहा है? सो मिस्टर तेजा, क्या बोला ये छोकरी? कौन है? क्या बात है? मिस्टर दागा, what are you doing? क्या? मुझको जाफर कौन मार रहा है? What nonsense? तुम ड्रिंक जास्ती कर गया है। नहीं। कौन मारेगा? There's nobody here. Somebody. मिस्टर तेजा, ये सब इस पाटली के वजह से बोलता है। इस पाटली के वजह से। हाँ, छोकरी। Cheers. मैं हूँ। मुझे कितने थप्पड़ मारे? मैं भी मारा। काका साहब मुझे। अब क्यों ना मैं तुम दोनों को भी गोली मार दूं? कौन हो तुम? क्या हो तुम? कहाँ हो तुम? मैं कोई भूत नहीं, प्रेत नहीं, साया नहीं, आसेब नहीं। मैं तुम्हारे जैसे लोगों के जुल्म और बेईमानी का शिकार हूं। एक आम हिंदुस्तानी हूं। मेरा नाम है मिस्टर इंडिया। मिस्टर इंडिया? ओह माय गॉड, ये तो फ्रंट पेज न्यूज़ है। मिस्टर इंडिया, अगर तुम आम हिंदुस्तानी हो तो दिखाई क्यों नहीं देते? क्योंकि तुम्हारी आंखों में इतना लालच भरा हुआ है कि तुम्हें आज तक कोई आम हिंदुस्तानी दिखाई ही नहीं दिया। तो आज क्या देखोगे? तुम चाहते क्या हो मिस्टर इंडिया? समझाना चाहता हूं कि अगर तुमने उन बच्चों को उनके मकान से निकालने की कोशिश की तो समझ लो कि मैं तुम्हें इस दुनिया से निकाल दूंगा। एक्सक्यूज मी मिस्टर इंडिया, मैं कुछ सवाल पूछना चाहती हूँ। पेन पेन पेन। वन मिनट। एक्सक्यूज मी। थैंक यू। मिस्टर इंडिया, आप? मैं यहाँ हूँ। आप बचपन से ही गायब हैं। मेरा मतलब है कि आप ये नहीं दिखाई देने वाले प्रोफेशन में कब से हैं? यू नो व्हाट आई मीन। आप हमारे पाठकों के लिए कुछ कहना चाहते हैं? मिस हवा हवाई, आप भूल रही हैं आप कहाँ हैं? कहाँ हूँ मैं? ओह माय गॉड, यू आर राइट। मिस्टर इंडिया, ये लोग मुझे। घबराइए मत, मैं आपको घर तक पहुंचा दूंगा। थैंक्स अ लॉट। दागा और तेजा, ये मेरी तुम्हारे लिए पहली और आखिरी वार्निंग है। नहीं, उस मकान की तरफ मैं देखूंगा तक नहीं। सवाल सिर्फ इस मकान का नहीं, पूरे देश का है तेजा। आज तक तुम लोग बेईमानी और जुल्म का बाजार गर्म करते रहे, मगर अब तुम्हारे जुल्म और पाप के प्याले छलक उठे हैं। अब तुम्हारे एक एक जुर्म का हिसाब लिया जाएगा। ये धमकी नहीं, मिस्टर इंडिया का वादा है। चलिए मैडम, आज के लिए इतना काफी है। ओके।